ऐसी खांसी जो लेटने पर होती है और बैठने या खड़े रहने पर नहीं होती। दोस्तों, हमारे गले में छोटी उंगली के आकार का एक अंग होता है जिसे इवला या कौवा कहते हैं। जब ये थोड़ा बढ़ जाता है तब लेटने पर सांस नली की पिछली दीवार को टच करने लगता है। ऐसे में गले में सरसराहट होती है और खांसी होने लगती है। शरीर इसे सांस नली में अवरोध समझ करके रिफ्लेक्स एक्शन के तहत खांसी पैदा करता है। यानी ऐसी खांसी का कारण इलोंगेटेड इवला हो सकता है। और इस खांसी को दूर करने की होम्योपैथी दवाई का नाम है अरेलिया रिसिमोसा 30। अरेलिया रिसिमोसा 30 की 4-4 बूंद दवा या 4-4 गोलियाँ दिन में 3 बार 1 हफ्ते तक लीजिए। इस तरह खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। जय हिंद।